उसैद की तरह 5 साल के अदनान के दादा अपने पोते के आखिरी जन्मदिन की तस्वीर दिखाते हैं। अदनान भी मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा के उन बच्चों में से एक है जिसकी मौत की वजह ये कफ सिरप बना। जिस मासूम बच्चे को माँ खुशी के साथ, दादी उसकी खुशी के साथ लेके गोद में प्यार करती है और आखिरी समय में उसको कैसे विदा करी होगी, ये पीड़ा से वो लोग नहीं गुजरे हैं जिन्होंने ये हादसा किए हैं। अगर उनके ऊपर ये दिल पे बीतती तो उनके क्या हाल होते थे। हाँ, कि मेडिसिन बनाने में वो क्यों इतनी लापरवाही कर रहे हैं, छोटे छोटे मासूम बच्चों की जान से खेल रहे हैं। मैं तो कहूँगी कि जिसने भी ये लापरवाही किया है उनको सख्त से सख्त कार्रवाई होना चाहिए। अब सवाल है कि मध्य प्रदेश में जहरीले कोल्ड ड्रिप सिरप को पिलाने का जिम्मेदार कौन है? क्या वो डॉक्टर जिन्होंने कोल्ड ड्रिप कफ सिरप बच्चों को पीने के लिए लिखा, जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया? लेकिन सवाल है कि डॉक्टर कैसे जिम्मेदार, जबकि डॉक्टर वही दवा लिखते हैं जो सरकारी जांच के बाद बाजार में बिकने के लिए आती है। इसके लिए सरकार लापरवाह है ना, क्यों ऐसा केमिकल निकाले बच्चों के जहर दिए। डॉक्टरों की कोई गलती नहीं, डॉक्टरों ने तो दे दी।